सर क्या दिक्कत है? दांत में दर्द ज़्यादा है। गाँव में दर्द रहता है। दर्द कितना दिन से? मुझे सबसे उसको फील रखना है, ठीक है? पूरा कमर तक गया एक तरह बॉडी को फील करना है। हम लूज कर देंगे बॉडी ठीक है बोले सब बॉडी फ्री करना है। फ्री करी लो फ्री पैरों नीचे को बैठ गए पूरा बॉडी फ्री कर दो। टाइम नहीं करना खाओ नहीं। अब पहले से कितना आराम है?